अरे तुम तीनों मेरी माँ नहीं हो सकती। जल्दी बता तू कौन है। बेटा मैं ही तेरी माँ हूँ। तेरी आवाज तो लड़कों जैसी है। जल्दी बता तू कौन है। मैं एक डॉल हूँ। तो क्या आप मेरी माँ हो? मैं ही तेरी असली मम्मी हूँ। अरे ये आवाज मेरी मम्मी की नहीं किसी और की है। जल्दी अपने असली रूप में आ। मैं एक मॉन्स्टर हूँ। ओए पुलिसमैन, तू मुझे बंद नहीं कर सकता। मैं अभी इस पिंजरे को तोड़ता हूँ। मॉन्स्टर के बच्चे, मैं जादू से बड़ा हो जाता हूँ। अब तुझे नानी के घर भेज देता हूँ। अब तुम बताओ, क्या आप मेरी माँ हो? हाँ, मैं ही तेरी पुलिस